नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चों की सर्दी और बुखार की। अक्सर जब भी मौसम बदलता है तो बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम आ जाती है क्योंकि उनका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत कमजोर होता है। तो आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे आपको बताऊंगा जिनकी मदद से आप बहुत आसानी से बच्चों को सर्दी और बुखार से निजात दिला सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहूंगा। दोस्तों, आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता ले। इस बटन को दबा करके आप हमारी सदस्यता जरूर ले लीजिए ताकि आप हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो रोज देख पाए, उनसे फायदा भी आप उठा पाए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं बच्चों की सर्दी और बुखार की। सर्दी, खांसी, बुखार सभी कुछ है। तो इसके लिए एक बहुत ही आसान सा नुस्खा सबसे पहले बता देता हूँ। इसके लिए आपको तुलसी की जरूरत होगी। हर घर में उपलब्ध होती है तुलसी। 2-3 तुलसी के पत्ते और एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लेना आपको। इन दोनों को सिलबट्टे पर पीस कर और मलमल का एक कपड़ा आता है उसकी सहायता से इसका रस निकाल लेना आपको। 1 चम्मच शहद में मिलाकर लगभग मान के चले 2 या 3-4 बूंद इसका रस निकलेगा, इससे ज्यादा नहीं निकल पाएगा। इतना ही आपको लेना है। तो इसका रस निकालने के बाद में 1 चम्मच शहद मिला करके दिन में 2-3 बार आपको देना है बच्चों को। पहले ही दिन बच्चों की जो सर्दी, खांसी या बुखार है सभी में आपको 90% राहत इस नुस्खे से मिल जाएगी। इसके सिवा एक और साधारण नुस्खा कर सकते हैं। लोग को 1-2 बूंद पानी डालकर और उसको रगड़कर, किसी भी पत्थर पर रगड़ सकते हैं या जहां पर भी आपको ठीक लगे वहां पर उसको रगड़ कर या घिस कर कह सकते हैं। लोग को पानी के साथ में, पानी की सहायता से घिस कर उसका जो लेप होता है उसको, उस पेस्ट को माथे पर और नाभि पर चारों तरफ लगाना चाहिए। दोस्तों, ये बहुत ज्यादा असर करता है। कभी इसको जरूर प्रयोग करके देखें। कोई खतरे वाली बात भी नहीं है, बच्चों के साथ कर सकते हैं क्योंकि एक्सटर्नल यूज करना है, आपको बाहरी तौर पर यूज करना है, तो कोई भी समस्या वाली बात नहीं है। जरूर इसको करके देखें। लेकिन बहुत अच्छा असर है बच्चों के लिए। विशेषकर बड़े भी कर सकते हैं लेकिन बड़ों को थोड़ी सी मात्रा ज्यादा चाहिए होगी। 1-2 बार अतिरिक्त आपको ये प्रयोग करना पड़ेगा बड़ों पर। लेकिन बच्चों के लिए चाहे वो कितने ही छोटे हैं उनके साथ, सभी के साथ आप ये प्रयोग कर सकते हैं। कोई भी नुकसान वाली बात नहीं है। इसके अलावा एक और बहुत ही कारगर नुस्खा है, ये जरूर फायदा करता है किसी भी स्थिति में। इसके लिए 1 कप पानी लेना है और उसमें 4-5 तुलसी के पत्ते और 1 टुकड़ा अदरक का, लगभग आधे इंच से थोड़ा सा कम टुकड़ा ले लें। इन दोनों को डालकर और उबालना है। पानी की आधी मात्रा, यानी 1 कप आप लेते हैं तो जब वो आधा कप से थोड़ा सा कम रह जाए तब उसमें 1 चम्मच गुड़ डालना है आपको। वो गुड़ डालने के बाद में इसको दोबारा से उबालना है कुछ ही देर, जब तक गुड़ मिक्स नहीं हो जाता है। उसके बाद में इसको ठंडा करके हल्का हल्का सा गर्म, जो कि आसानी से खाया जा सके, दिन में 2 बार खिला दें। कितना ही तेज सर्दी, खांसी, जुकाम हो, इस नुस्खे के 2 बार मात्र प्रयोग से पूरी तरीके से आपको आराम मिल जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, जरूर उपयोग करें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।